सैयद हुजवैर मखदूम उमम और मरकद पीर संजर हरम बंधाए को सार सांग शेख दर जमीन हिंद तुख में सजदारे आदे फारूक गज जमाल ताजा शुद हक से हरफे बुलंद आवाज शुद पासमान इज्जत उम्मुल किताब अज निगाश खाना बातिल खराब आशिको हम कासिदे तैयार इश्क अज जबीनश आशकारा असरार इश्क। इकबाल कहता दाता साहब आप भी बहुत बड़े आशिक रसूल है।